आखिर क्यों छींकने पर लोग गॉड ब्लेस यू कहते हैं? वेल, इसका आंसर आपको वीडियो के बीच में ही मिल जाए। फैक्ट नंबर 1, क्या आपको पता है कि हनी शहद एक ऐसा फूड है जो कभी भी खराब नहीं होता? फैक्ट नंबर 2, ठंडे पानी से गर्म पानी जल्दी बर्फ बन जाता है। अब इस वीडियो को लास्ट फैक्ट, छींकने पर क्यों लोग गॉड ब्लेस यू कहते हैं? तो इसका रीजन ये है कि जब आप छींकते हो आपका ब्लड फ्लो काफी कम हो जाता है और आपका हार्ट यानी कि दिल स्टॉप हो जाता है कुछ मिली सेकंड के लिए। वेल, मुझे तो कभी किसी ने गॉड ब्लेस यू बोला ही नहीं, इसका मतलब किसी को मेरी जान की परवाह ही नहीं है। एनीवे, सब्सक्राइब कर दो इस चैनल को और लाइक भी कर दो इस वीडियो को।